हे एवरीवन, दिस इज सक्षम सिन्हा। आज के इस वीडियो में आपका भाई सक्षम सिन्हा लेकर आया आपके लिए एक अमेजिंग अनबॉक्सिंग वीडियो। आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे बाइक के एक ऐसे प्रोडक्ट जो कि लिटरली बहुत ही अमेजिंग है एंड बहुत ही यूज़फुल है, जिसका नाम है सोनीलेक्स मोटर बाइक चार्जर वायरलेस स्पीकर। काफ़ी लंबा नाम है। ओके, सो अगर देखा जाए ये क्या क्या चीज़ करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। बेसिकली ये एक स्पीकर है, वायरलेस स्पीकर है। साथ ही साथ ये आपका जो मोबाइल होता है वो चार्ज करता है। अब बोलेंगे भाई उसमें कौन सी खास बात है, वो तो हमारा नॉर्मल चार्जर भी करता ही है। बट ये जो है ये आपके बाइक में लग जाता है, ये आपके बाइक में फिट हो जाता है। एंड अगर आप एक बाइक लवर हो, के या फिर जो भी अच्छी अच्छी बाइक्स हैं आपके पास, एंड आप ट्रैवल करते हो अपने बाइक से, सो यार चार्जर की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। कब तक आप पावर बैंक को रखोगे? पावर बैंक भी कभी कभार डाउन हो जाता है, कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है। बट इसको आप यूज़ कर सकते हो, चाहे पानी आए तो पानी में ये वाटर प्रूफ है ना, चाहे बारिश हो तो या ना हो, इसका कोई परवाह नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसको, क्योंकि ये वाटर प्रूफ होता है। एंड ये अपना गाना फिर भी बजाते जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपने बाइक अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगा दिया इसके साथ कनेक्ट करके, एंड साथ ही साथ आपने क्या किया, आपको गाना सुनने का मन कर रहा है यार, क्या टेंशन है, वायरलेस स्पीकर है, वायरलेस ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लो इसको, एंड मस्त अपने छपरी स्टाइल में गाना बजाते बजाते निकलो, अपने मोहल्ले के सभी लोगों को इम्प्रेस कर दो। मेरी बात सब समझ गए होंगे लोग आप। ओके, सो अगर बात किया जाए इसको अनबॉक्सिंग की, तो चलिए बिना किसी देरी के अनबॉक्स करना शुरू करते हैं। इसको ऊपर से निकालते हैं। एंड अगर आप लोगों ने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया यार, कर दो, कब तक वेट करोगे यार। एंड सबसे पहले अनबॉक्सिंग से पहले मैं एक ग्रेट शॉट आउट देना चाहता हूँ हॉप शॉप बाज़ार को, जो कि इंस्टाग्राम पे आपको मिल जाता है, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है। एंड स्पॉन्सर किया इन द सेंस आप कह लो, उन्होंने ये प्रोडक्ट भेजा है ताकि हम रिव्यू करें, एक वीडियो बनाएं। एंड बदले में आपको क्या करना है, उनको जाओ, जाके आप देखो, उनको चेक इट आउट। एंड साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, उनके पास अच्छे अच्छे प्रोडक्ट जो होते हैं कंपनी प्राइस से भी कम दाम में मिल जाते हैं आपको, जो नॉर्मल शॉप्स पे मिलेंगे उससे बहुत ही कम दाम पे आपको वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं। एंड कैश ऑन डिलीवरी वो भी, एंड बहुत ही सेकेंड हैंड चीज़ें एंड न्यू चीज़ें, सब चीज़ें मिल जाती है आपको वहाँ पे। तो जाओ, जाके एक बार चेक करो। रेफरल कोड अगर आप वहाँ पे शेयर करते हो अपना एक दूसरे को, तो आपको बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। मेरा रेफरल कोड मत यूज़ करो, जाओ यार वहाँ पे जाओ, और वहाँ पे आपको फ्री में बहुत कम डिस्काउंट पे दिया जाता है आपको। फ्री इन द सेंस डिस्काउंट कूपन ना बोलो यार भाई, तूने तो फ्री बोला। ओके, तो बात किया जाए तो हम पन्नी को निकाल चुके हैं, एंड बातें बातों में मैंने इसको निकाल लिया। एंड ये हमारे पास प्रोडक्ट है, एंड काफ़ी कूल लुक देता है यार ये। अगर हम बात किया जाए, काफ़ी सही लुक देता है यार। ये पीछे होल्डर आ गया जो बाइक के हैंडल पे लगेगा, काफ़ी कूल है यार। अगर हम बात करें तो देख लो यार ना, सही चीज़ है, इसको आप डाउनलोड, इसको ख़रीद सकते हैं। एंड ये जो है ना दाने दाने, ये है यहाँ के नेट जो स्पीकर का काम करेंगे। एंड साथ में यहाँ पे मैनुअल भी दिया है। एंड मैनुअल में लिखा है चैनल को सब्सक्राइब करें डिजिटल फ्रैंक के, एंड ये सब इंस्ट्रक्शन लिखा है। एंड हमें उसकी ज़रूरत नहीं है वैसे, सोनीलेक्स का ये चीज़ हमारे पास है। एंड अब बात करोगे आप लोग यार, कनेक्ट कैसे होगा, चार्जर कैसे कनेक्ट होगा, यहाँ पे तो कुछ दिख नहीं रहा। यहाँ से होगा दोस्तों चार्जर। यहाँ पे अगर आप ऊपर में देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ कुछ, जो मैं भी नहीं पढ़ पा रहा, लॉल। ओके, सो यहाँ पे अगर हम देखें, सो यहाँ पे अपने को एक मिल जाता है चार्जिंग पोर्ट। थोड़ा सा अगर हम यहाँ पे देखें तो यूएसबी का आपको मिल जाता है यहाँ पे पोर्ट, टीएफ कार्ड रीडिंग के लिए भी है, एंड M-N+ दिया हुआ है, जो कि आप जैसे ही इसको कनेक्ट करते हैं यहाँ पे आपको साथ में जो मिलता है, ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव टर्मिनल में बैटरी के, आपके बाइक के बैटरी में जाके लग जाता है। एंड इससे आप अपने बाइक में मस्त वाला छपरी गाना सुनते सुनते अपने मोबाइल को चार्ज करते करते जा सकते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अरे अरे अरे, रुको रुको रुको। दोस्तों अगर हम बात करें इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, लिटरली अमेजिंग प्रोडक्ट है वैसे ये। एंड ये हमारे बाइक में लगता है, तो ये ऑटोमोबाइल का पार्ट हो गया। एंड अगर इसकी आउटपुट करंट की बात करें, ये 500 mAh से लेके 3 एम्पियर तक जाता है। एंड फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स जो है इसका 90 हर्ट्ज से लेकर 20K हर्ट्ज तक है। ओके, नाइस है। एंड लाउड स्पीकर की बात करें तो 4 ohm 5W एंड 45 mm। ओके, एप्लीकेशन मोटरबाइक एंड इलेक्ट्रोबाइल करके है, इलेक्ट्रोमोबाइल। एंड इंस्टॉलेशन है हैंडल बार या फिर लेंस, आपका जो हैंडल बार है या फिर लेंस है उस पर आप लगा सकते हो। एंड कनेक्शन जो है इसका रेड वायर
पॉजिटिव टर्मिनल है एंड ब्लैक वायर है जो वो है नेगेटिव का। फंक्शन सपोर्ट जो है वो TF कार्ड सपोर्ट करता है, USB को सपोर्ट करता है, हैंड्स फ्री कॉल को भी सपोर्ट करता है एंड चार्जिंग को भी। तो दोस्तों अगर आप बाइक चला रहे हैं एंड अचानक से आपकी मम्मी का फ़ोन आ गया कि भाई 2 किलो शक्कर लेते आना, तो भाई आपको फ़ोन उठाने की ज़रूरत नहीं है, गाड़ी रोकने की ज़रूरत नहीं है, आपका स्पीकर चल रहा है इसी में पूरे दुनिया को सुनाते हुए कि 1 किलो आलू लाना है। जितना भी गाली है आपको मम्मी के द्वारा मिलेगा वो आप पूरी दुनिया को सुनाते हुए वायरल करते हुए ला सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना यार, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। एंड ये रहा हमारे बाकी के वीडियोस। अगर आप लोगों ने अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है, जाओ जाके कर दो जल्दी से सब्सक्राइब, चैनल को लाइक कर देना एंड धमाल मचा दो, आग लगा देनी हम लोगों को। चलिए दोस्तों बाद में मिलते हैं।